एक दिन शक्की, जो एक कुत्ता था, अपने दोस्त ट्वीट के साथ बगीचे में पानी से खेल रहा था। दरवाजे पर एक और कुत्ता उदासी से उन्हें देख रहा था। उसी रात जलन में उस कुत्ते ने ट्वीट को चुरा लिया। अगली सुबह शक्की ने ट्वीट को ढूंढा लेकिन वो नहीं मिली तो उसने पुलिस को बुला लिया। पुलिस ने ट्वीट को ढूंढ निकाला और उस कुत्ते को पकड़ लिया, लेकिन शक्की ने उसे माफ कर दिया। उस दिन से शक्की, ट्वीट और वो कुत्ता अच्छे दोस्त बन गए।